हेलो गाइस, मैं हूं सनी और आप देख रहे हैं मोटो फ्यूल। और आज अपन देखने वाले स्कोडा कुशाक फाइनली आ गई है और बहुत सारे फीचर्स लेके, बहुत ही तगड़ा एक्सटीरियर, इंटीरियर, प्राइसिंग, इंजन सब कुछ लेके आ गई। तो सारी डिटेल्स अपने पास आ गई। सिर्फ मेन पॉइंट्स आपको बताऊंगा जो आपको जानना है, क्योंकि ये बहुत बड़ा राइवल्स है क्रेटा, सेल्टोस, इन सब का। तो बहुत ही तगड़ा ये वेरिएंट हो सकता है। और इसमें जो एक मेन चीज़ जो है स्कोडा का कहना है वो है गाइस, इनका ये 2.0 वर्जन है और ये जो है 95% जो है लोकलाइज रखेंगे इस कार को, जिससे कि इसकी जो है बजट भी बहुत कम हो जाएगा और जो इसकी मेंटेनेंस कॉस्ट है वो भी बहुत कम होगी। तो सारी डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा, सारी डिटेल्स आपको पता चल जाएगी। तो इसके बाद बात कर लेते हैं सीधे एक्सटीरियर की। तो एक्सटीरियर बहुत ही स्ट्रॉन्ग लग रहा है गाइस, काफी स्ट्रॉन्ग आपको जो है लाइंस दिख रही है, काफी स्ट्रॉन्ग जो है फ्रंट दिख रहा है, साइड प्रोफाइल भी बहुत तगड़ी है। कहीं भी जो है कोई कॉम्प्रोमाइजेस आपको कार में नहीं दिख रहे हैं, बहुत ही तगड़ा जो आपको इसमें एक्सटीरियर मिल रहा है। बात करें लुक्स की, देखिए फ्रंट से बहुत ही मस्कुलर लुक आपको मिलता है। इसकी ग्रिल जो है मेरे को बहुत ही प्रीमियम लगी, बहुत ही शार्प एजेस आपको ग्रिल्स में मिलते हैं। हेडलैम्प्स में आपको जो है प्रोजेक्टर एलईडी लैंप्स मिलते हैं और जो आपको डीआरएल यूनिट भी मिल जाता है। स्किड प्लेट मिलती है फ्रंट में आपको सिल्वर कलर की, थोड़ा सा मस्कुलर और एसयूवी लुक देने के लिए। उसके बाद जो है आपको ब्लैक कलर के देखिए आपको बॉडी पैनल्स भी मिलते हैं, थोड़ी ये भी थोड़ा सा आपको एसयूवी लुक देती है। तो प्रीमियम एसयूवी लुक देने का इसको कोशिश करा गया है। और साइड प्रोफाइल भी अपन इसके देखें तो ये भी बहुत सारे शार्प एजेस के साथ आती है, मतलब साइड प्रोफाइल में भी आपको बहुत ही तगड़ा जो है लुक मिलने वाला है। और 17 इंचेस का आपको एक बिग रिम मिलने वाला है और उसमें आपको बहुत ही प्यारे जो है एलॉय व्हील्स मिल रहे हैं, ज़्यादा ओवरवर्कड भी नहीं लग रहे हैं, काफ़ी कूल और शार्प जो है आपको एलॉय व्हील मिलता है। तो देखिए वैसे भी स्कोडा VW का जो डिज़ाइन है बहुत ही मिनिमलिस्टिक, सिंपल और स्ट्रॉन्ग होता है, तो वो सब आपको इसमें मिल रहा है। तो लॉन्गेस्ट व्हील बेस है इनका ही कहना है, तो 2651 mm का जो है व्हील बेस प्रोवाइड करती है और 188 mm का जो है ग्राउंड क्लियरेंस प्रोवाइड करती है। तो बहुत ही तगड़ा आपको ग्राउंड क्लियरेंस, व्हील बेस सब कुछ मिलता है। स्पेस की बात कर रहे हैं तो इसका बूट स्पेस में आपको बता देता हूँ 385 लीटर्स का ये बूट स्पेस प्रोवाइड करती है। और अगर आप रियर सीट को फोल्ड कर दे तो 1405 लीटर का आपको जो है बूट स्पेस मिल जाएगा और बहुत ही तगड़ा स्पेस आपको मिल जाएगा। 5 कलर ऑप्शंस के साथ आएगी, वाइट, ऑरेंज, कार्बन स्टील, टोर्नाडो रेड और सिल्वर। इनके आगे कुछ नया नया नाम जो है एड ऑन हो सकता है, लेकिन सिंपली वे में बताऊं तो वाइट, ऑरेंज, कार्बन स्टील, टोर्नाडो रेड और जो है सिल्वर आपको जो है इसमें कलर मिलने वाले हैं। जो रूफ रेल्स आप इसमें देख रहे हैं ये फंक्शनल रूफ रेल्स है, मतलब जिसमें रूफ रेल्स आएंगे आपको जो है इसमें आप लोड कैरी कर पाएंगे। लोड का भी जो है अनवील नहीं किया है, लेकिन आप जो इसमें लोड कैरी कर पाएंगे। रियर प्रोफाइल में आपको बता दो तो रियर में आपको बूमरैंग शेप्ड के जो एलईडी टेल लैंप्स मिलते हैं, जैसे काइगर में आपको जो बूमरैंग शेप मिलता था वही शेप्ड के, लेकिन बहुत ही शार्प डिजाइन लग रहा है। और रियर में भी आपको अच्छी बिग साइज जो है स्किड प्लेट मिलती है। अब देखिए रूफ रेल्स मिल रहे हैं तो इसमें क्या आपको सनरूफ मिलेगा, तो जी हाँ गाइस, इसमें आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ भी ऑफर करा जाएगा। तो एक्सटीरियर की ओवरऑल बात करें गाइस, ना आपको साइज में कोई कॉम्प्रोमाइज दिख रहा है, ना स्पेस में, ना आप देखिए इस प्रोफाइल में, व्हील साइज में कहीं भी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। तो ओवरऑल बहुत ही तगड़ा ये प्रोडक्ट होने वाला है गाइस। इंटीरियर की बात करें तो इसमें आपको 10 इंचेस का जो है टच स्क्रीन मिलेगा, बहुत ही सिंपल इंटीरियर मिलेगा, ऐसा इनका कहना है। इतने शार्प दिखने के बाद भी जो है इसको सिंपल कह रहे हैं, तो बहुत ही यूजफुल और स्मार्टली डिजाइन करते हैं VW स्कोडा। तो आपको बहुत ही तगड़ा जो है इसमें इंटीरियर मिलने वाला है। 7 स्पीकर्स मिलेंगे, बोस के मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन आपको एक अच्छा साउंड सिस्टम भी प्रोवाइड कराएंगे। ड्यूल टोन इंटीरियर ऑप्शंस होंगे आपको, मतलब जो इसमें एक थीम दी जाएगी जिसमें आपको है ड्यूल टोन इंटीरियर्स मिले जाएंगे, अलग अलग कलर्स ऑप्शन आपको मिल सकते हैं। डिजिटल जो है इंस्ट्रूमेंट डिस्प्ले होगा, यानी जो स्पीडोमीटर होगा ये फुली डिजिटल होगा और बहुत ही तगड़ा जो ओवरऑल देखिए आपको इंटीरियर में प्रोवाइड करा जाए। ऑटो क्लाइमेट ऑफर करेगी ऑब्वियसली, और बाकी चीज़ें मैं अभी आपको बताता हूँ। स्पेस में भी जो इन्होंने कहा है कि क्लास रेटिंग स्पेस प्रोवाइड करेंगी और जो आपको केबिन स्पेस, मतलब जहाँ सामान रखने का स्पेस मिलता है, वो भी आपको बहुत ही तगड़ा प्रोवाइड करा जाएगा। तो ये तो गाइस हो गई बेसिक चीज़ है। अब देख लेते हैं गाइस इनके इंजन्स कौन से मिलते हैं। तो इंजन की बात करें इसमें आपको 2 इंजन्स आएंगे और दोनों इंजन मेरे को बहुत ही तगड़े लग रहे हैं गाइस, क्योंकि बहुत ही तगड़ा जो है कॉन्फ़िगरेशन ऑफर कर रहे हैं। तो पहला इंजन है 1.0 लीटर यानी 1 लीटर इंजन मिलता है, TSI टर्बो पेट्रोल इंजन है गाइस ये, और ये पावर प्रोड्यूस करता है 115 PS का, 175 न्यूटन मीटर का टॉर्क। और सेकंड इंजन है 1.5 लीटर्स का 4 सिलेंडर TSI पेट्रोल इंजन, और ये भी टर्बो चार्ज है और ये पावर प्रोड्यूस करेगा 150 PS का और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क।
तो बहुत ही तगड़े इंजन दिए है गाइस इसमें, और दोनों इंजन कहीं से भी वीक नहीं लगते हैं। दोनों इंजन जो है बहुत ही तगड़ा जो है पावर फिगर्स भी ऑफर करते हैं। तो एक बात तो है, इनके कंपटीशन को जो है बहुत हार्ड वर्क करना पड़ेगा अगर स्कोडा सर्विस थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग कर लेती है तो। अब इंजन को जो है इन लोगों ने टेस्ट किया है 15 लाख किलोमीटर तक, तो ऐसा स्कोडा का कहना है। तो हम लोग बहुत टाइम से टेस्ट कर रहे हैं, इनका ये कहना है, और बहुत ही तगड़ा इंजन जैसे अब दिख रहे हैं ऑफर किया है। अब देख लेते हैं मेन गाइस गियर बॉक्स इनके। तो गियर बॉक्स में देखिए आपको दोनों ही इंजन्स में 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको मिलेगा, लेकिन इसमें एक धमाकेदार चीज़ है कि आपको जो है 6 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर के साथ जो है 1 लीटर टर्बो इंजन और 7 स्पीड DSG आपको 1.5 में मिलेगा। तो क्या ट्रांसमिशन, क्या इंजन, क्या जो है इनने कार को अनवील किया गाइस, बहुत ही तगड़ा जो है आपको सब कुछ इसमें मिल रहा है। प्राइस की बात करें तो अभी इनने अनवील नहीं की है, लेकिन इनने प्राइस का कहा है 10 lakhs to 15 lakhs के अराउंड आपको इसकी प्राइसिंग मिल सकती है। तो बहुत ही कॉम्पिटिटिव प्राइस में कार्स मिलने वाली है। और इनके मेन राइवल्स आपको पता है, क्रेटा, MG हेक्टर, सेल्टोस। मेरे हिसाब से तो क्रेटा है, क्योंकि क्रेटा बिल्कुल सेगमेंट रूल कर रही है, और ऐसा कोई जो है प्रीमियम प्रोडक्ट अगर आपको कंपटीशन में मिल जाए तो बहुत ही तगड़ा कंपटीशन हो सकता है। तो यही था गाइस, एक बेसिक डिटेल्स में आपके लिए लेके आया था। फुल डिटेल वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगा। तो अभी आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू, बाय बाय।